मेडिसिन की ओपीडी में सर्वाधिक मरीज सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार के सामने आए। 70% मरीज मास्क नहीं पहने। सुबह से ही लगती है लंबी लाइन। 3107 एसएन मेडिकल कॉलेज और 2575 मरीजों ने जिला अस्पताल में लिया परामर्श। पैरासीटामोल, एंटी एलर्जिक से ठीक हो रहे हैं कोरोना मरीज। सोमवार को 5 नए कोरोना केस सामने आए, जिसमें कर्नाटक और महाराष्ट्र की महिला पर्यटक भी शामिल हैं। अब आगरा में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या हुई 48। कोरोना के इलाज के लिए और व्यवस्थाएं परखने को आज एसएन मेडिकल कॉलेज, जिला अस्पताल और 6 सीएचसी पर होगा मॉक ड्रिल। देखिए, जैसे कि सरकार की गाइडलाइंस है उसके अनुसार जो कोविड के नंबर ऑफ केसेस पिछले कुछ दिनों से लगातार बढ़ रहे हैं, उसके संदर्भ में तैयारियों का जायजा लेने के लिए कि हमारे पास जो तैयारियां हैं उसको मॉक ड्रिल बोलते हैं या एक प्रकार की एक अभ्यास, पूर्व अभ्यास, तो वो करने की बात थी। आप लोगों ने देखा ही कि किस प्रकार से नीचे एम्बुलेंस से मरीज आया, एक डमी पेशेंट आया, उसको किस तरह से ऊपर लाया गया, ऑक्सीजन लगाई गई और यहाँ पहुंचने का आपने टाइम भी खुद नोट किया होगा। तो दिस इज अ मिनिमम टाइम और मरीज को हमने यहाँ सीधे आईसीयू में लिया है, ठीक है ना। तो इस तरह की व्यवस्था है। ये पूरा वार्ड हमारा 65 बेड का है, जिसमें 15 बेड पीडियाट्रिक्स के लिए, बच्चों के लिए, 50 एडल्ट में 20 आईसीयू है और 30 हमारे ऑक्सीजन है। बेसिकली है तो हमारे पास सारी व्यवस्था, हर बेड के लिए वेंटिलेटर भी है, एचएफएनसी भी है, ऑक्सीजन तो सब बेडों पे है ही। और ऑक्सीजन की सप्लाई यहाँ पर हमारे पास पीएसए प्लांट, एलएमओ प्लांट और मैनीफोल्ड यानी कि ऑक्सीजन सिलेंडर, 3 माध्यम से हमारे पास यहाँ उपलब्ध है। तो आज की डेट में ऑक्सीजन को लेकर के भी कोई किस तरह की परेशानी नहीं है। देखिए, आज का जो डाटा अभी मिला है उसमें टोटल शायद 48 पेशेंट हमारे इस समय आगरा में है, इसमें से 45 आगरा शहर के और 3 बाहर के हैं ये वर्तमान में। हाँ, सभी होम आइसोलेशन में ही है जो डाटा हमारे पास है, क्योंकि कॉलेज में कोई भी पेशेंट नहीं, क्योंकि कॉलेज की फैसिलिटी L3 फैसिलिटी है। L3 फैसिलिटी मतलब जो पेशेंट कोमॉर्बिड कंडीशंस के साथ कोविड पॉजिटिव आते हैं या जिनका ऑक्सीजन सैचुरेशन 90 या उससे नीचे होता है, वो हमारे पास प्रेफर किए जाने की व्यवस्था है। उसके अनुसार ही सारी तैयारियां की गई हैं।